लगातार खांसी गंभीर बीमारी का संकेत हो सकती है। ऐसे में थोड़ी सी भी लापरवाही आपको बहुत बीमार कर सकती है। 2 हफ्तों से ज्यादा खांसी, बुखार, वजन कम होना और थकान ये कोई साधारण लक्षण नहीं है। कहीं ये टीबी के शुरुआती संकेत तो नहीं? टीबी को हराना है तो इन लक्षणों को नजरअंदाज न करें। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश द्वारा जनहित में जारी।